सुनांगे मैंने कह रखा। कोई काम है मेरे को आकर बता दिए। मैं क्या कह रहा, कोई अगर नहीं सुनागा मेरे को आकर बता दिए। देखिए किस तरह पूछेगा अपनों। मैं तो बात सुन रहा। मैंने ये भी कह रखा है कि अगर मेरे पास कोई दूसरे बारी चक्कर मारता है, देखिए कई काम ऐसे होते हैं वो होने वाले नहीं होते, इसको भी हमें समझना होगा। और उसके बारे में मैं बता देता हूं भी भाई ये काम नहीं होने वाला है, इसमें ये दिक्कत है। परंतु मैंने ये अधिकारियों को बोल रखा है कि अगर 2 बार किसी ने चक्कर मार दिया तो आपको चक्कर मारना पड़ेगा। फिर हमारे व्यक्ति को चक्कर नहीं मारना पड़ेगा। हमने सुधार करना है और इसके लिए हम गति से काम कर रहे हैं। ये लोगों के प्रति जवाबदेही सरकार है। लोगों के जो सुझाव हैं उनके ऊपर चलने वाली ये सरकार है।